दोस्तों, आजकल के फूड ब्लॉगर्स ने खाने को खाना नहीं सर्कस बना दिया है। इनका बस चले तो वड़ा पाव के ऊपर भी चीज़ डाल के जब तक उसको ऐसा घिसना दे तब तक इनका पेट नहीं भरता। कमाल के लोग होते गाइस ये लोग। गाइस क्या आप ये देख रहे हो? इसे खाना नहीं थर्ड वर्ल्ड वॉर की तैयारी कहते हैं, जिसमें कुछ टेस्ट नहीं, क्या पता नहीं क्या बना रहे। तो आज की इस वीडियो में मुझे ऐसे ही इन लोग की लंका लगाएंगे कैसे ये लोग खाने को बर्बाद करें। तो चलिए शुरू करते हैं इन लोग की लंका लगाना। पहले आते हैं हमारे अमूल बटर के सस्ते ब्रांड एम्बेसडर पर। इनकी हर एक डिश में मक्खन की पूरी एक सीली डाली जाती है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, पहले आप ये वीडियो देखो फिर आपको अंदाज़ा पड़ जाएगा। बटर क्रस्ट आपका है, बटर क्रस्ट आपका है। जिंजर गार्लिक, चिल्ली, टोमेटो क्या होएगा? बॉइल्ड एग क्रश किया, मसाला है, चिकन मसाला, बॉइल्ड टोमेटो। रेडी भैया। भाई यार, कोई अंकल को समझाता क्यों नहीं है कि ऑमलेट बन रहा है कि कोलेस्ट्रॉल का स्विमिंग पूल। अगर किसी ने ये गलती से भी खा लिया तो सीधा ये हम लोग पहुंच जाएगा। और रही बात बटर की, तो इतना बटर तो यशोदा मैया ने कान्हा को नहीं खिलाया होगा जितना इसने एक प्लेट में पी लिया। भाई कमाल के हो यार अंकल, कमाल के। गाइस अब बात करेंगे हम हमारे स्ट्रीट फूड के सुपर हीरो से। इनका खाना तवे से प्लेट तक नहीं सीधा आता, पहले पूरे मोहल्ले की सैर कराता है, फिर हमारे पास खाना आता है। तो एकदम ही ऊपर गया भाई ये डोसा है या फ्रिस्बी? मैं खाना खाना आया हूँ, कैच कैच खेलने नहीं। सोचो अगर इसका निशाना चूक गया तो सामने वाले का चेहरा डोसा फेस बन जाएगा यार। और ये फायर पैन, भाई मुंह में आग लगवानी है तो पेट्रोल पी लेता ना। ब्लॉगर पीछे से बोल रहा है यूनिक एक्सपीरियंस है गाइस। यूनिक नहीं, इसे असॉल्ट कहते हैं आईपीसी की धारा में, समझा करो। गाइस अब बात करेंगे सबसे खतरनाक पार्ट पे, हाइजीन, जिसे देख के आपका पेट पहले ही साफ हो जाता है, क्योंकि ये है इतनी खतरनाक चीज़ तो क्या करे बेचारा। अरे जो हाथ आगे कर रहे हैं उसको क्या बोल रहे हो? ये देखो ऑथेंटिक स्वाद, भैया का पसीना ग्रेवी में मिक्स होकर स्पेशल सीक्रेट मसाला बना रहा है। और ब्लॉगर बोल रहे हैं भैया के हाथ में जादू है। जादू नहीं, टाइफॉइड है वो। इनके नेल्स देख लो, पूरा इकोसिस्टम बसा हुआ है वहाँ उसके नेल्स के अंदर। तो दोस्तों मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि खाने को खा जो पेट में जाए, थंबनेल में नहीं। अगर अगली बार कोई गुलाब जामुन पराठा बेचते हुए दिखे तो वहाँ से भाग लो। और हमारे आर्यन अनलॉक चैनल को सब्सक्राइब भी करो और इस वीडियो को लाइक भी करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।